हेलो फ्रेंड्स, वंस अगेन वेलकम टू लर्न माय ट्यूब चैनल। सो टुडे हियर वी विल डिस्कस अबाउट द वन इम्पॉर्टेंट टॉपिक, दैट इज कॉल्ड नथिंग बट एपोप्टोसिस एंड नेक्रोसिस। ओके, एंड अल्टीमेटली वी विल डिस्कस द एपोप्टोसिस इन डिटेल, एंड एट द लेटर वी विल डिस्कस द नेक्रोसिस। ओके, एंड एट द लास्ट वी विल कंक्लूड द लेक्चर बाय डिफरेंशिएटिंग बोथ। ओके, तो बिफोर स्टार्टिंग ऑफ एपोप्टोसिस, ओके, अल्टीमेटली वी शुड नो द मीनिंग ऑफ सेल डेथ। ओके, व्हाट यूजुअली आर हैपनिंग इन नॉर्मली। ओके, द सेल आर बॉर्न, ओके, लाइव फॉर अ गिवन पीरियड ऑफ टाइम एंड देन डाई। ओके, दैट इज यूजुअली हैपनिंग। ओके, तो अल्टीमेटली सेल हैज़ अ लिमिटेड टाइम, ओके, एंड आफ्टर दैट दे बिकम डाई। ओके, दैट इज नथिंग बट अ नेचुरल मैकेनिज्म ऑफ बॉडी। ओके, दे आर लिविंग और दे आर लाइव फॉर अ पर्टिकुलर पीरियड, ओके, एंड आफ्टर दैट दे आर डाई। Example, particularly liver cell are also dying, okay, and they are reappearing, or you can say they are rebuilding, okay, of every cell of liver, okay, happening in the 6 months. Okay, so what I want to say here is nothing but cell have a limited period of time, okay, for a particular their survival, and after that period they become die. Okay, that is nothing but a natural mechanism body. But if suppose a cell is die before their period, okay, that is nothing but the a kind of injury to the cell. Okay, so that injury may be due to apoptosis, or that may be due to the necrosis. Okay, so apoptosis is nothing but ultimately a natural mechanism. Okay, it is not a natural mechanism, ultimately you can say, but kind of natural mechanism. Why? Because body form a kind of substance, okay, that ultimately kills the our cells, okay, that ultimately kills our tissues. Okay, that is called as apoptosis. So cell death is nothing but cell are born, live for a given period of time and then die. Okay, that is called as cell death. Cell injury is nothing but, so ye dekhiye, ultimately homeostasis. Okay, so cell maintain a kind of homeostasis, a kind of balancing. Okay, homeostasis means the balancing of the electrolytes, the balancing of the fluids of the body. Okay, that is nothing but the homeostasis. Okay, so balancing of the fluid level, balancing of the, you can say, electrolyte level in each cells or in each tissues of the body. Okay, that is called as a homeostasis. Okay, so a cell maintaining a steady state, that is called as a homeostasis. Okay, for survival of their tissue or for survival of their cells. Okay, but as soon as the altering of this homeostasis, that is called as cell injury. Okay, so this injury is caused by two factor, or you can say two process. That is, the first one is apoptosis and second one is necrosis. Okay, so altering in the homeostasis or altering in the normal mechanism of preventing loss of fluid or preventing the loss of electrolyte, or that is called as a cell injury. Okay, injury to the cell called as a cell injury. Okay, so to die or not to die is decided by our integrated balance between the positive survival factor and negative death signal. Okay, that is decide fate of cell. Okay, the fate of cell is decided by our two factor, that is nothing but the balancing between the positive survival factor or negative death. Okay, so to die or not to die, it decided by our particularly positive factor and negative factor. Okay, negative factor include a kind of trauma, injury, okay, or you can say immune system. Okay, these are the negative factor, okay, which ultimately these are the two factor which decide the particular injury. Okay, cell death, you are familiar with this particular terminology. We have a number of cell. Okay, our body is made up of cell. Okay, so there are 100 trillion cells of the body are member of highly organized community. Okay, we are, first of all, you all know very well ki cell body is organized, or body formed by a kind of cell. Okay, that is called a zygote. And zygote, this ultimately divide, redivide, okay, further divide, that is form a kind of body. Okay, so cell become tissue, tissue become organ, organ become organ system. Okay, these are the normal physiologically. Okay, so ultimately this 100 trillion cells of the body, okay, are member of highly organized community. Okay, so we are a community. Okay, we are a we have a community member, okay, which in the form of 100 trillion cell. Okay, the total number of cell is regulated by the two mechanism, okay, by controlling the rate of cell division and by controlling the rate of cell death. Okay, these are the two regulatory factor, okay,
आई एम टॉकिंग अबाउट द नेचुरल मैकेनिज्म. ओके आई एम नॉट डिस्कसिंग नाउ एट द टिल नाउ. ओके यू कैन से आई एम नॉट डिस्कसिंग एट द राइट नाउ द एपोप्टोसिस एंड नेक्रोसिस. ओके दैट वी विल डिस्कस इन द फर्दर स्लाइड्स, डोंट वरी. बट आई एम डिस्कसिंग हियर हाउ द नेचुरल मैकेनिज्म इज हैपनिंग इन साइड द बॉडी. ओके दैट वी शुड नो फर्स्ट ऑफ ऑल बिफोर अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ एपोप्टोसिस एंड नेक्रोसिस. ओके तो नॉर्मली सेल आर अल्टीमेटली कंट्रोल बाय द टू मैकेनिज्म, बाय कंट्रोलिंग द रेट ऑफ सेल डिविजन. ओके एंड बाय कंट्रोलिंग द रेट ऑफ सेल डेथ. ओके देन सेल डाई बाय वन ऑफ द टू मैकेनिज्म, नेक्रोसिस एंड एपोप्टोसिस. ओके नेक्रोसिस इज अल्टीमेटली अ काइंड ऑफ एक्सटर्नल फोर्स, ओके विच कॉसेस और विच रिजल्ट इन द डेथ ऑफ द टिश्यू, दैट इज कॉल्ड एज अ नेक्रोसिस. एंड एपोप्टोसिस मीन्स अ काइंड ऑफ यू कैन से इट इज डन बाय इंटरनल फैक्टर. ओके इंटरनल फैक्टर मीन्स द इम्यून सिस्टम. ओके इम्यून सिस्टम इज नॉट particularly altering, or you can say the immune system does not like that kind of cell. Okay, and that's why they prepare a substance and they attack that cell and they become phagocyted. Okay, the cell become die. Okay, or cell death has occurred there. Okay, that is called as apoptosis. The two physiologically different processes, apoptosis and necrosis, have different characteristics. Okay, that is nothing but their mechanism of death is different. Okay, और ultimately दोनों ही केस में ultimately यहाँ पर क्या होता है, death of the tissue होती है और death of the cell death होता है या फिर cell की injury होती है. Okay, तो दोनों के जो mechanism है, दोनों का जो characteristics है, both are different. Okay, but result are the outcome is same, but ultimately how is that outcome is produced or achieved, that is a different process. Okay, तो सेल इंजरी इज ऑफ थ्री टाइप, यू कैन सी हियर इन द चार्ट. द रिवर्सिबल इंजरी, सेल रिकवरी एंड रिटर्न टू द नॉर्मल फंक्शन. ओके एज वी आर एज वट वी यूजली सींग इन द नॉर्मल पर्टिकुलरली आवर बॉडी. ओके दैट लाइकली यू कैन से वट एवर वी फील अ बर्न. ओके इफ सपोज आई विल टेक एग्जाम्पल ऑफ बर्न. ओके तो बर्न मे रिप्लेस अल्टीमेटली बर्न जब इनिशियली रहता है तो क्या होता है, वहाँ का जो टिश्यूज होते हैं वो बुल्ले फॉर्म होते हैं. ओके द स्किन में पील ऑफ इजिली. ओके तो दैट इज अ काइंड ऑफ ड्यू टू द बर्न. ओके एंड आफ्टर दैट क्या होता है, बुल्ले फॉर्म होते हैं उसके अंदर, उसमें लिक्विड फॉर्म होता है. एंड यू ऑल नो वेरी वेल की पर्टिकुलरली सजेस्ट किया रहता है कि दैट बुल्ले शुड नॉट रप्चर्ड. ओके बिफोर प्रॉपर हीलिंग. ओके तो बुले वाइट इज फॉर्म, इट इज अ नेचुरल मैकेनिज्म. ओके बुलाई और यू कैन से द वट एवर द फ्लूड इन साइड द a kind of beneath the tissue. Okay, so that is a present due to the particularly recovery phase. Okay, the cell are recovering there inside the kind of fluid. Okay, and that's why not advised to break or not advised to rupture that kind of bullae. Okay, by produce after the burn. Okay, so that is nothing but a kind of example, reversible injury. Okay, cell are recovering. Okay, jo bhi wahan pe cell ki jo death hui hai, cell ka jo loss hua hai, they are recovering their cell. Okay, and that's why kind of injury. Okay, that is a reversible injury. Okay, apoptosis is nothing but a programmed cell death. Okay, and cell death is caused by a kind of traumatic or caused by external factor, that is called the necrosis. Okay, so this is a cell injury which is reversible injury and irreversible injury. Irreversible injury further divided into apoptosis and necrosis. Okay, so let's begin our the today's topic. Okay, which has focusing on today's. Okay, that is nothing but apoptosis. Okay, apoptosis means the programmed cell death. Okay, so apoptosis is a energy dependent process that is called as a programmed cell death. Okay, our immune system or our body preparing to kill that kind of cell. Okay, wo jo cell hai ultimately वो या तो वो नॉन फंक्शनल होगा. ओके या फिर उसकी कोई नीड नहीं होगी. ओके नॉन नीडेड सेल या फिर नॉन फंक्शनल जो सेल्स होंगे, दैट किल बाय अवर काइंड ऑफ नेचुरल मैकेनिज्म ऑफ आवर बॉडी. ओके दैट इज कॉल्ड एज एपोप्टोसिस. ओके दैट्स व्हाई वी कॉल एज अ प्रोग्राम सेल डेथ. ओके दिस बॉडी प्रोग्रामिंग टू दैट बॉडी प्रोग्रामिंग टू किल दैट सेल. ओके तो दैट इज कॉल्ड एज अ प्रोग्राम सेल डेथ, दैट इज ऑल्सो कॉल्ड एज एपोप्टोसिस. ओके for removal of unwanted individual. Okay, for removal of unwanted individual cell is nothing but apoptosis. Okay, you can imagine a kind of example. Suppose kind of a murder. Okay, so someone is killing to someone. Okay, that is nothing but necrosis. Okay, and when
I am killing or you can say when a particularly gun, okay, shooted by to itself, okay, that is nothing but the apoptosis, okay, मैं खुद अगर अपने आप को गोली मारूंगा, that is the example of apoptosis, and when I gun to other person, okay, that is nothing but the necrosis, okay, so that is a better example to understand, okay, kind of to process where the cell injury is done, okay, that is nothing but the apoptosis and necrosis, okay. So for removal of unwanted individual cell, okay, these are the natural mechanism of our body, okay, where immune system or body killing unwanted cell or non-functional cell, okay, that is called as apoptosis, okay. The apoptosis in a physiological situation, okay, so if this programmed cell death happens during the embryogenesis, okay, during when the baby is developing, okay, if that particular apoptosis is done, then you can see the kind of features, okay, the formation of free and independent digits, okay, digit will form, fetus or baby will have a digit, okay, but that is a non-functional, because the functional, or you can say the function assigned by the tissue, okay, assigned by that particular cell is nothing but is die, okay, and that's why the programmed cell death during embryogenesis lead to the formation of free and independent digits, okay, independent digits, okay, digit means the fingers, okay, the development of the brain, or you can say development of the improper brain, okay, the development of the reproductive organs, whatever, agar yahan pe jo tissues associated jo tissues hai, reproductive organ ke tissues hai, brain ke jo tissues hai, ultimately wahan pe agar programmed cell death hoti hai ya fir inke tissues mein agar wahan pe programmed cell death hota hai, so that lead to a kind of unfunctional of that particular organ, okay, so reproductive organ will not be proper, brain will not be proper, okay, so brain size will not be normal, okay, that is nothing but a programmed cell death during embryogenesis, okay, so if programmed cell death during adult stage, okay, so what kind of changes you can observe, that is nothing but a cell loss in proliferating cell population, okay, so whatever the cell population is increasing, or you can say cell division is whatever is done, okay, or happening, that is lost, okay, so cell proliferation get stopped due to this apoptosis procedure or apoptosis process, death of the cell that have served their useful purposes, okay, elimination of harmful self reactive lymphocytes, okay, elimination of harmful सेल्फ रिएक्टिव लिम्फोसाइट्स, ओके, तो अल्टीमेटली व्हाट आई वांट टू फोकस हियर कि जो प्रोग्राम सेल डेथ जो भी हम बोल रहे हैं एपोप्टोसिस को, दैट इज नथिंग बट अ काइंड ऑफ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म, यू कैन से अ प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म, ओके, वेयर सेल नो अ बॉडीज नोज वॉट यू नीड, ओके, एंड अ काइंड ऑफ द सेल इज नीडेड फॉर अस और नॉट, ओके, सेल बॉडी इज डिसाइडिंग दैट सेल इज नीडेड फॉर also not, okay, and that's why body attack to that cell and they killing, okay, so how that procedure is done, okay, or how the mechanism of apoptosis is done, okay, so that we will see in the next slide. So apoptosis in the pathological situation, okay, so chronic viral diseases, neurodegenerative diseases, okay, reperfusion injury, insulin independent diabetes, atherosclerosis, myocardial infarction, and then acquired immune deficiency syndrome, okay, and developmental and treatment of malignancy, okay, so ultimately this situation where the apoptosis normally is happening, okay, these are the pathological situation where the apoptosis is happened, okay, the chronic viral diseases, in the chronic viral diseases there is may condition where apoptosis may happen, okay, neurodegenerative diseases, these are the common kind of pathological condition, okay, or pathological situation where apoptosis is 80-90% are happening, okay, reperfusion injury, insulin dependent diabetes, okay, these are the condition, these are the pathological situation where apoptosis is happening, okay, the mechanism of apoptosis is nothing but this process involves a specific proteolytic cascade, okay, cascade means a series of injury, okay, you all know very well ki jo coagulation of jo blood hota hai, उससे मैंने आपको पर्टिकुलर वीडियो आई हैव अपलोडेड, ओके, ऑलरेडी आई हैव अपलोडेड, यू कैन इफ यू वांट टू वॉच दैट पर्टिकुलर वीडियो, द कोगुलेशन ऑफ अ ब्लड, ओके, प्रॉपर मैकेनिज्म मैंने वहाँ पे बताया है, ओके, तो बॉडी वाई कोगुलेटिंग द ब्लड, दैट इज अ डिफरेंट फंक्शन, ओके, तो अल्टीमेटली वहाँ पे मैंने बताया था कि कैस्केड मैकेनिज्म, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कैस्केड, कैस्केड मीन
when a kind of inactivated things get activate and that activate things inact again I'm repeating the same concept that is the moment cascade hum kab bolenge when an inactivated content get activated and then activated content activates other inactivated for other inactivated content okay that is nothing but the cascade okay these are the row in okay these are the sequence where inactivated content get activated okay and that activated activates inactivated other content okay and that ultimately again the activated content again inactivates that activated content again activates okay other inactivated substance okay that is nothing but the cascade where the sequence is happening okay so ultimately this process involves a specific proteolytic cascades means there is a breakdown of a kind of enzymes okay or kind of proteins means enzymes okay all proteins are enzymes but all enzymes are not protein okay this process involves a specific proteolytic cascades okay where the इंजाइम का ब्रेकडाउन होता है यहाँ पे नंबर ऑफ इंजाइम जो होते हैं उनका ब्रेकडाउन होता है ओके नंबर ऑफ फैक्टर्स होते हैं उनका ब्रेकडाउन होता है एंड अल्टीमेटली उससे क्या होता है सेल बिकम डाई ओके तो देर आर थ्री डिफरेंट मैकेनिज्म बाय विच अ सेल कमिट सुसाइड बाय एपोप्टोसिस ओके तो बाय सिग्नल अराइजिंग विद इन द सेल By death activator binding to the receptor at the cell surface, okay, tissue necrotic factor alpha, lymphotoxin and FAS ligand, okay. तो अल्टीमेटली यू कैन सी दीज आर द थ्री मैकेनिज्म ओके थ्री डिफरेंट मैकेनिज्म बाय सिग्नल अराइजिंग विद इन द सेल ओके सेल अराइव और सेल अल्टीमेटली रिसीव अ काइंड ऑफ सिग्नल ओके आई एम नॉट फंक्शनल एंड बॉडी नॉट नीड टू मी ओके एंड दैट्स व्हाई आई हैव टू डाई तो सेल दैट सेल विल नाउ प्रिपेयर टू डाई ओके दैट इज नथिंग बट द बाय सिग्नल अराइजिंग विद इन द सेल ओके दैट इज कॉल्ड एज फर्स्ट मैकेनिज्म ओके सेकेंड मैकेनिज्म इज नथिंग बट द डेथ एक्टिवेटर बाइंडिंग टू द रिसेप्टर एट द सेल सरफेस ओके डेथ एक्टिवेटर दैट इज नथिंग बट टिश्यू नेक्रोटिक फैक्टर अल्फा लिम्फोटॉक्सिन फैस लिगेंड दिस काइंड ऑफ पर्टिकुलरली एक्टिवेटर ओके बाइंड टू द सेल्स ओके बाइंड टू द देयर मेम्ब्रेन ओके और यू कैन से बाइंड टू द रिसेप्टर ओके तो दैट्स व्हाई सेल प्रिपेयरिंग टू द डाई ओके थर्ड That may triggered by dangerous reactive oxygen species. Okay, so these are the three mechanisms by which cell are particularly dying. Okay, the mechanism or the morphologic changes you can observe in the apoptosis. The chromosome become condensed, cell body gets shrink. Okay, membrane become irregular. That is called the blebbing. Okay, nucleus and cytoplasm become fragment. Apoptotic body. Okay, so that is nothing but a fragmented part of the nucleus and cytoplasm. That is called as a apoptotic bodies okay apoptotic body is nothing but the nucleus and cytoplasm fragment or you can say fragment part of the nucleus and cytoplasm that is called the apoptotic bodies okay then phagocytosis okay phagocytosis means early humne dekha chromosome ka condensation hota hai later period mein hum dekh rahe hain ki membrane of become irregular and wahan pe apoptotic bodies form ho rahi hain okay that is nothing but a fragment of the nucleus and the cytoplasm एंड एट द लास्ट हम क्या देख रहे हैं कि सेल इज नाउ फुल्ली प्रिपेयर टू डाई ओके सेल इज नाउ फुल्ली प्रिपेयर टू डाई दैट इज कॉल्ड द फेगोसाइट्स ओके फेगोसाइटोस मीन्स इंगल्फिंग ऑफ द सेल ओके फॉर द किलिंग पर्पज दैट इज कॉल्ड द फेगोसाइटोस ओके देन मेम्ब्रेन ब्लेब ड्यूरिंग एपोप्टोसिस ओके तो दैट इज कॉल्ड एज अ ब्लेबिंग ओके यू कैन सी द दिस इज द मेम्ब्रेन ओके विच इज यूजली लाइक दिस बट नाउ इट इज अ ब्लेबिंग ओके तो ब्लेबिंग मीन्स द इररेगुलर मेम्ब्रेन ओके दैट इज कॉल्ड द ब्लेबिंग ओके द एंजाइमेटिक रेगुलेशन ऑफ एपोप्टोसिस द एपोप्टोसिस इनिशिएटेड बाय एक्टिवेशन ऑफ फैमिली ऑफ प्रोटीएजेस कॉल्ड कैसपेस ओके तो इनिशिएटेड और यू कैन से एक्टिवेशन ऑफ कैसपेस एंजाइम ओके द फर्स्ट द एपोप्टोसिस इनिशिएटेड बाय एक्टिवेशन ऑफ द कैसपेस enzyme okay the caspase is a kind of a protein enzyme okay that is nothing but a kind of proteinaceous enzyme okay that is called as a caspase and they get activated okay these enzymes that synthesize and store in the cell as inactivate procaspase form okay so ultimately initiated ho gaya activation ho gaya is caspase enzyme ka and these enzymes that are synthesized and store in the cell
इन द फॉर्म ऑफ इनएक्टिवेट प्रोकैस्पेस फॉर्म. ओके, वंस दे गेट एक्टिवेटेड द एंजाइम्स क्लीव एंड एक्टिवेट्स अदर प्रोकैस्पेस ट्रिगरिंग अ कैस्केड. ओके, यानी कि अल्टीमेटली क्या हो रहा है यहाँ पे, ये इनएक्टिवेट प्रोकेस फॉर्म में प्रोकैस्पेस फॉर्म में है एज सून एज दे गेट एक्टिवेटेड. ओके, एंजाइम बिकम क्लीव, क्लीव मीन्स उनका ब्रेकडाउन होता है. ओके, एंड अल्टीमेटली एज दे आर ब्रेकिंग और एज दे आर यू कैन से दे आर ब्रेकिंग. ओके, तो अल्टीमेटली हो क्या रहा है, दे एक्टिवेट्स द अदर प्रोकैस्पेस विच आर प्रेजेंट इन इनएक्टिवेट फॉर्म. ओके, यानी कि अल्टीमेटली क्या हो रहा है, एक्टिवेट इनएक्टिवेट अदर वन एक्टिवेट एक्टिवेट्स द अदर इनएक्टिवेटेड फॉर्म. ओके, दैट इज नथिंग बट अ कैस्केड. ओके, सो कैस्केड ट्रिगरिंग अ कैस्केड मैकेनिज्म. वंस एक्टिवेटेड प्रोकैस्पेस द एंजाइम क्लीव. ओके, वंस इट गेट एक्टिवेटेड द एंजाइम गेट क्लीव. ओके, एंड एक्टिवेटेड एंड एक्टिवेट्स द अदर प्रोकैस. ओके, तो ट्रिगरिंग अ कैस्केड मैकेनिज्म, द सेल दस dismantles itself and it remains and rapidly digested by neighboring phagocytosis. Okay, so once again I will repeat this concept because it is a kind of mechanism that that should you know. Okay, so ultimately apoptosis mein maine aapko bataya ki is initiated by activation of family of proteases or called caspase. Okay, these are the enzymes. Ye enzymes ultimately cell mein bana rehta hai. Okay, ye enzyme ultimately kya hota hai, cell mein रहता है, इनएक्टिवेट फॉर्म में रहता है. ओके, तो ये प्रोकैस्पेस एंजाइम है, तो एक्टिवेशन ऑफ, ये देखिए एपोप्टोसिस इनिशिएटेड बाय एक्टिवेशन ऑफ कैस्पेस. ओके, आई एम ये यहाँ पे जैसे ये फर्स्ट लाइन जो लिखा गया है ये कंटिन्यूशन में ये लाइन नहीं है. ओके, ये जस्ट यह बताया गया कि जैसे ही एक्टिवेशन कैस्पेस एंजाइम का जैसे एक्टिवेशन होता है सेल प्रिपेयरिंग टू डाई. ओके, जैसे ये लाइन यहाँ पे बताया गया है, लेकिन अल्टीमेटली जो सेकंड पैराग्राफ आपको दिख रहा है, सेकंड पॉइंट जो दिख रहा है, दीज आर द एंजाइम दैट आर सिंथेसाइज एंड स्टोर इन द सेल इन द फॉर्म ऑफ इनएक्टिवेटेड फॉर्म. ओके, दैट इज कॉल्ड द प्रोकैस्पेस फॉर्म. ओके, ये सेल के अंदर है, इनएक्टिवेट फॉर्म में ये एंजाइम सेल के अंदर है. वंस इट गेट एक्टिवेटेड द एंजाइम्स क्लीव. ओके, वो सेल को क्लीव करता है. ओके, एग्जीक्यूशन फेज जिन्हें हम बोलते हैं, सेल इज क्लीव एंड एक्टिवेट्स द अदर प्रोकैस्पेस. ओके, वो क्या करता है, अगेन रिपीट करूंगा, प्रोकैस्पेस ये एंजाइम इनएक्टिवेटेड फॉर्म में एक किसी भी सेल में रहता है. जैसे ही उसका इनएक्टिवेशन होता है वो सेल को ब्रेक करता है. सेल को ब्रेक करके अल्टीमेटली वो अभी क्या हो गया, वो लीक आउट हो गया है. ओके, लीक आउट हो गया यानी कि वो इंटरसेलुलर स्पेस में या फिर एक्स्ट्रा सेलुलर स्पेस में वो रोमिंग कर रहा है. ओके, रोमिंग करने से क्या होगा, अल्टीमेटली इट इन्फेक्ट अदर सेल्स. ओके, वो क्या करेगा, उसको भी रप्चर करेगा और अल्टीमेटली वहाँ पे क्या करेगा, वो अदर जो इनएक्टिवेटेड जो प्रोकैस्पेस जो एंजाइम्स जो अदर सेल में बैठे हुए हैं उनको वो एक्टिवेट करेगा. बाहर से वो एक्टिवेट करेगा कि अभी आप बर्न अभी आप उसको सेल को इंजर करके आप बाहर आ जाओ. तो इससे होगा क्या, अल्टीमेटली दस सेल डीमेंसल्स इटसेल्फ. ओके, एंड इट रिमेन आर रैपिडली डाइजेस्टेड बाय नेबरिंग फैगोसाइटोसिस. ओके, तो दिस इज द एंजाइमेटिक रेगुलेशन ऑफ एपोप्टोसिस. ओके, तो कैस्पेस एक्टिवेशन, एग्जीक्यूशन फेज एंड क्लियरिंग ऑफ डेड सेल. ओके, दैट इज नथिंग बट द फैगोसाइटोसिस. ओके, वंस द सेल गेट ब्रेकडाउन. ओके, वंस इट गेट ब्रेकडाउन, तो दैट ब्रेकडाउन ऑफ सेल गेट डाइजेस्टेड बाय फैगोसाइटोसिस. ओके, फैगोसाइटिक सेल. ओके, तो एक्सेसिव एपोप्टोसिस, अनकंट्रोल्ड सेल लॉस. ओके, तो डिसीज फीचरिंग एक्सेसिव एपोप्टोसिस, तो पार्किंसन जो न्यूरोडीजेनरेटिव जो डिसीज होते हैं या फिर सिचुएशन जो होता है, पैथोलॉजिकल जो सिचुएशन होता है, इन दैट सिचुएशन लाइक पार्किंसन डिसीजेस, अल्जाइमर डिसीजेस, देन यू कैन सी ALS. ओके, एमाइलोट्रॉफिक लेटरल स्क्लेरोसिस. ओके, एंड देन हंटिंग डाउन डिसीजेस. ओके, दीज आर द न्यूरोडीजेनरेटिव डिसीजेस. ओके, और कंडीशन वेयर द एपोप्टोसिस इज डन. ओके, एक्सेसिव एपोप्टोसिस इज हैपनिंग. ओके, तो यू कैन सी अनकंट्रोल्ड ग्रोथ ऑफ सेल, इनसफिशिएंट एपोप्टोसिस. ओके, तो अनकंट्रोल्ड ग्रोथ ऑफ सेल यानी कि कैंसरस सेल्स में एपोप्टोसिस पॉसिबल ही नहीं होता है. ओके, एंड अल्टीमेटली यू कैन इमेजिन और यू कैन अंडरस्टैंड. ओके, प्रॉपरली आप अपने माइंड का यूज़ करिए, हाउ जब अनकंट्रोल्ड डेथ अनकंट्रोल्ड डिविजन हो रहा है सेल का, यानी कि सेल की डेथ नहीं हो रही है, सेल इज नाउ
सेल इज नॉट किलिंग, ओके, एंड यू कैन अंडरस्टैंड कि जब सेल का किलिंग ही नहीं हो रहा है तो अल्टीमेटली सेल का जो नंबर है वो प्रॉपर कैसे होगा, ओके. तो दैट इज नथिंग बट अनकंट्रोल्ड ग्रोथ ऑफ सेल इज इंडिकेटिव फैक्टर ऑफ इनसफिशियंट एपोप्टोसिस, ओके. तो डिसीज फीचरिंग इनसफिशियंट एपोप्टोसिस, मेनी जो कैंसरस होते हैं उनमें एपोप्टोसिस नहीं होता है. ऑटो इम्यून लिम्फोप्रोलीफरेटिव सिंड्रोम्स, ओके, यानी कि ALFPC, ऑटो इम्यून लिम्फोप्रोलीफरेटिव सिंड्रोम्स, ओके. तो दीज आर द कंडीशन वेयर द एपोप्टोसिस और इनसफिशियंट एपोप्टोसिस हैपनिंग, ओके. क्लिनिकल इंपॉर्टेंस ऑफ द एपोप्टोसिस, तो रिसेंट स्टडीज सजेस्ट दैट एबनॉर्मलिटीज ऑफ एपोप्टोसिस मे प्ले अ की रोल इन द न्यूरोडीजेनरेटिव डिसीजेस, ओके. तो अल्टीमेटली देयर मे चांसेस फॉर एग्रीगेशन ऑफ दिस काइंड ऑफ कंडीशन, ओके, एज वेल एज इन कैंसर एंड ऑटोइम्यून डिसऑर्डर. सम ड्रग दैट हैव बीन यूज सक्सेसफुली फॉर कीमोथेरेपी अपीयर टू इंड्यूस एपोप्टोसिस इन कैंसरस सेल, ओके. तो सम ड्रग आर और सम केमोथेरेपी कंडीशन, केमोथेरेपी मीन्स द ट्रीटिंग ऑफ एनी इन्फेक्शन और ट्रीटिंग ऑफ एनी काइंड ऑफ डिसऑर्डर और एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम बाय इंड्यूसिंग अ ड्रग, ओके. तो देर आर नंबर ऑफ ड्रग दे मे इंड्यूस एपोप्टोसिस इन कैंसरस सेल, ओके. तो दैट इज नथिंग बट द क्लिनिकल इंपॉर्टेंस ऑफ एपोप्टोसिस, ओके. सो लेट्स बिगिन द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ टुडेज क्लास, दैट इज नथिंग बट द नेक्रोसिस, ओके. नेक्रोसिस मीन डेथ बाय इंजरी. Injury means external force, okay, which causes the injury of cell, okay, or you can say death of the cell, okay. Necrosis means death of the cell, okay, and this death is happen due to the a kind of external force, okay. External force, or you can say body के अंदर एक kind of mechanism होती है. यहाँ पे autoimmune mechanism नहीं है, body के अंदर वो mechanism by external force ही आया, okay, and ultimately that lead to a death of cell, okay. सेल डेथ एज द रिजल्ट ऑफ इंजरी, डिसीज और पैथोलॉजिकल स्टेट, ओके, यूजली इन्वॉल्व अ लार्ज नंबर ऑफ सेल. द नेक्रोटिक सेल मे स्पिल देयर कंटेंट, ओके, कॉजिंग इन्फ्लेमेशन एंड इंजरी टू द नेबरिंग सेल, ओके. यू कैन सी दैट पर्टिकुलर काइंड ऑफ इमेज वेयर द दिस काइंड ऑफ फिंगर्स दे गेट नेक्रोटाइज, ओके. नेक्रोटाइज मीन्स दे बिकम डाय, ओके, एंड आफ्टर दे डाय देयर द चेंजेस आर सीन, ओके. अल्टीमेटली देयर whatever the their color, okay, and you can say whatever the fluid inside that particular cell, okay, that are get soaked or they get you can say finished, okay, and that cell become that nothing but their normal color get changes, okay. So necrosis means death by the injury, okay. So necrotic cell may spill their content causing inflammation. There may chances the presence of the inflammation, okay. The type of necrosis, the coagulative necrosis, caseous necrosis, fibroid necrosis, fat necrosis, liquefactive necrosis, okay, or you can say colliculative necrosis, okay. तो ये जो number of types हैं उसको हम first of all देखते हैं. The coagulative necrosis है, ultimately क्या होता है कि जो normally जो blood vessels होता है ना, whatever the normal जो blood vessels जिसके अंदर normal blood जो flow करता है ना, होता है क्या यहाँ पे कि उस normal flow में एक obstruction आता है, okay. देर इज अ ऑब्स्ट्रक्शन, ओके, विच ऑब्स्ट्रक्ट्स द फ्लो ऑफ ब्लड और यू कैन से रीचिंग ऑफ द कंटेंट ऑफ द ब्लड टू अ काइंड ऑफ सेल, ओके, एंड दैट्स वाई सेल नॉट गेटिंग अ काइंड ऑफ प्रॉपर ऑक्सीजन, नॉट गेटिंग अ काइंड ऑफ प्रॉपर न्यूट्रिशन, ओके, एंड दैट्स वाई सेल बिकम डाइंग, ओके. यू कैन से सेल बिकम अंडर द प्रोसेस ऑफ द डाइंग प्रोसीजर, ओके, और डाइंग प्रोसेस, ओके, एंड दैट्स वाई नेक्रोसिस इज हैपनिंग देयर. तो कॉगुलेटिव नेक्रोसिस मीन्स अल्टीमेटली यू कैन सी हियर अ टिपिकली सीन इन हाइपोक्सिक कंडीशन. हाइपोक्सिक कंडीशन मीन्स वेयर अ काइंड ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन इज प्रेजेंट इन साइड द काइंड ऑफ ब्लड वेसल्स, ओके, एंड दैट्स वाई दैट ब्लड वेसल्स जो उसमें ऑब्स्ट्रक्टेड जो ब्लड है, यानी यू कैन से जो कॉगुलेटिव जो कंडीशन है उस पर्टिकुलर ब्लड वेसल्स में, ओके, जो कि क्या करता है, प्रिवेंट करता है फर्दर प्रोग्रेशन और फर्दर सप्लाई ऑफ न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन टू द सेल, ओके, एंड दैट्स वाई सेल बिकमिंग डाय, ओके. तो दिस इज काइंड ऑफ नेक्रोसिस इज कॉल्ड एज अ कॉगुलेटिव नेक्रोसिस, ओके. तो सेल आउटलाइन रिमेन इंटैक्ट आफ्टर सेल डेथ एंड कैन बी ऑब्जर्व बाय लाइट माइक्रोस्कोप. इट इज टिपिकली सीन ड्यू टू द हाइपोक्सिक और लो ऑक्सीजन इन्वायरमेंट, ओके. तो हाउ दिस कंडीशन इज अचीव, मैंने जस्ट आपको एग्जाम्पल बताया.
ओके तो वहाँ पे क्या होता है, काइंड ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन रहता है ब्लड वेसल्स में, वो क्या करता है इनिबिट करता है पर्टिकुलरली न्यूट्रिशन या फिर ऑक्सीजन को पहुँचने से एक काइंड ऑफ सेल को, ओके वहाँ पे डेथ होती है। एग्जांपल दिया है इन्फेक्शन ऑफ सॉलिड ऑर्गन, इन्फेक्शन मतलब क्या होता है, इन्फेक्शन मतलब क्या होता है सप्रेशन ऑफ ऑक्सीजन एंड द न्यूट्रिशन टू रीचिंग और यू कैन से और काइंड ऑफ टू काइंड ऑफ सेल, ओके और यू कैन रीडिफाइन दैट इन द टर्म ऑफ द सप्रेशन ऑफ द काइंड ऑफ न्यूट्रिशन एंड ऑक्सीजन, ओके टू रीचिंग अ काइंड ऑफ सेल, ओके दैट इज नथिंग बट द इन्फेक्शन, ओके तो पहले इशीमिया होता है, बाद में इन्फेक्शन होता है और बाद में क्या होता है नेक्रोसिस होता है, ओके तो हार्ट स्पिन एंड किडनी दिस आर द ऑर्गन वेयर इन्फेक्शन इज सीन नॉर्मली, ओके ड्यू टू द कोगुलेटिव नेक्रोसिस, ओके केसेस नेक्रोसिस अल्टीमेटली सीन ड्यू टू द ट्यूबरकुलोसिस, ओके एंड सम सिस्टमेटिक फंगल इन्फेक्शन दे कॉसेस द केसेस नेक्रोसिस। केसेस नेक्रोसिस मीन्स, केसेस मीन्स कैविटी, ओके वेयर द ऑर्गन में अगर कोई कैविटी फॉर्म होती है दैट इज कॉल्ड अ केसेस नेक्रोसिस। वो कैविटी डिनोट्स अ काइंड ऑफ सेल डेथ ऑफ दैट टिश्यू ऑफ दैट ऑर्गन, ओके तो टिश्यू बियर सॉफ्ट ग्रैनुलर फ्राइबल अपीयरेंस, ओके क्रीमी चीजी मटेरियल फॉर्म इन साइड द काइंड ऑफ ऑर्गन्स, ओके विच डिनोट्स अ इंजरी टू दैट सेल, ओके आर्किटेक्चर कंप्लीटली डिस्ट्रॉइड ऑफ दैट पर्टिकुलर ऑर्गन। एग्जाम्पल दिया है ट्यूबोकोलोसिस और सम सिस्टमेटिक फंगल इन्फेक्शन, ओके दिस आर द कॉलेज अ केजियस नेक्रोसिस। केजियस मीन्स देर इज अ कैविटी फॉर्मेशन ड्यू टू द डेथ, ओके ड्यू टू द डेथ ऑफ द टिश्यू, और उसकी डेथ क्यों हो रही है ड्यू टू द एक्सटर्नल फोर्स और ड्यू टू द एक्सटर्नल इन्फेक्शन दैट इज नथिंग बट द ट्यूबोकुलोसिस और फंगल इन्फेक्शन, ओके ट्यूबोकुलस लंग्स विद अ लार्ज एरिया ऑफ कैसेस नेक्रोसिस। यू कैन ऑब्जर्व दिस अ क्रीमी चीजी मटेरियल, ओके और आर्किटेक्चर कंप्लीटली डिस्ट्रॉयड कंडीशन, ओके देन थर्ड वन इज लिक्विफिकेटिव नेक्रोसिस और कोलिक्योटिव नेक्रोसिस, ओके वेयर द लिक्विफिकेशन ऑफ डेथ सेल इज हैपन, ओके तो नेक्रोटिक डिग्रेडेशन ऑफ टिश्यू दैट सॉफ्टन एंड लिक्विफाई द टिश्यू ग्रॉसली, ओके तो एग्जाम्पल दिया है एब्सेस इन द बैक्टीरियल इन्फेक्शन, जो भी एब्सेस फॉर्म होता है ना दैट इज द एग्जाम्पल ऑफ लिक्विफिकेटिव नेक्रोसिस, ओके जो एब्सेस फॉर्म हो रहा है उसमें क्या हो रहा है डेथ हो रही है टिश्यू की और डेथ हो रही है सेल्स की एंड अल्टीमेटली दैट टिश्यू इज अल्टीमेटली दे कन्वर्टिंग इन द फॉर्म ऑफ लिक्विड, ओके दैट इज कॉल्ड एज अ लिक्विफिकेटिव नेक्रोसिस, ओके इन्फेक्शन ऑफ सेंट्रल नर्वस सिस्टम एंड एब्सेस इन द बैक्टीरियल इन्फेक्शन दैट इज द बेस्ट एग्जाम्पल टू अंडरस्टैंड द कोलिक्यूटिव नेक्रोसिस और लिक्विफिकेटिव नेक्रोसिस विच अल्टीमेटली सिग्निफाइज और डिनोट्स अ नेक्रोटिक डिग्रेडेशन ऑफ टिश्यूज, ओके दैट सॉफ्टन्स एंड लिक्विफाई द टिश्यू दैट इज काइंड ऑफ लिक्विफिकेटिव नेक्रोसिस, ओके फोर्थ वन इज फैट नेक्रोसिस। फैट नेक्रोसिस मीन्स जो भी ऑर्गन्स के पास फैट होगा अल्टीमेटली वो फैट नॉर्मली अपना जो उनका रोल होगा प्रोटेक्शन में या फिर न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने के लिए, ओके एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए वो सभी लॉस हो जाएगा, ओके दैट इज कॉल्ड एज फैट नेक्रोसिस। और वेयर आई विल रीडिफाइन दैट इन द सेम टर्म दैट इज नथिंग बट द जो भी एडिपोसाइट्स हैं, ओके दैट इज नथिंग बट द जहाँ पे जो फैट्स हैं दैट फैट सेल इज नॉन कैपेबल टू परफॉर्म देयर नॉर्मल फंक्शन ड्यू टू अ काइंड ऑफ इंजरी, ओके तो यहाँ पे बेस्ट नॉन एग्जांपल दिया गया है ट्रॉमेटिक ब्रेस्ट टिश्यू नेक्रोसिस। अगर एक फीमेल को उसके ब्रेस्ट ग्लैंड पे अगर कोई ट्रॉमा लगा है, ओके तो अल्टीमेटली वो जो ब्रेस्ट ग्लैंड होगा ना वहाँ पे जो टिश्यूज होंगे जो फैटी टिश्यूज होंगे अल्टीमेटली दे बिकम डाई। व्हाई? बिकॉज दैट पर्टिकुलर इंजरी लीडिंग टू दैट डेथ ऑफ द एडिपोसाइट्स, ओके एंड देयर इज फॉर्मेशन ऑफ फैट नेक्रोसिस, ओके तो रिजल्ट फ्रॉम द एक्शन ऑफ लाइपेज ऑन फैटी टिश्यूज, ओके लाइपेजेस जो रहते हैं वो क्या करते हैं फैटी टिश्यू को क्या करते हैं वो उनको डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देते हैं। चौकी येलोई वाइट डिपॉजिट्स ओके फॉर्म्स इनसाइड द पर्टिकुलर फैट्स बेसोफिलिक, ये देखिए चौकी येलो वाइट डिपॉजिट्स ओके ये फैट्स के अंदर डिपॉजिट होना स्टार्ट हो जाता है। बेसोफिलिक कैल्सीफाइड एरिया एग्जाम्पल दिया है एक्यूट पैंक्रियाटाइटिस ओके और ट्रॉमेटिक ब्रेस्ट टिश्यू नेक्रोसिस, ओके दिस आर द example of fat necrosis where the normal adipocytes is not capable to produce their normal function or not capable to function at their normal function, okay then other example or other type of necrosis where the you can say fibrinoid necrosis, okay fibrinoid necrosis means it is a marked by deposition of fibrin like proteinaceous material in the arterial wall, okay what you have to remember fibrinoid necrosis means a kind of necrosis done by
यू कैन से एक्यूमुलेशन ऑफ एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स अ काइंड ऑफ ऑर्गन के पास, यानी कि कोई अगर कोई सेल के पास या फिर सेल के अगर अराउंड या फिर किसी ऑर्गन में या फिर कोई ब्लड वेसल्स में या फिर किसी भी कैपिलरीज में अगर वहाँ पे क्या हो रहा है एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स अगर डिपॉजिट हो रहे हैं ओके एंड अल्टीमेटली दे फाइब्रोनाइन मीन्स वो क्या करते हैं उनका थिकनिंग करते हैं ओके एंड दैट्स वाई दिस कॉल एज अ फाइब्रोनॉइड नेक्रोसिस ओके इट इज मार्क बाय डिपोजिशन ऑफ फाइब्रिन लाइक प्रोटीनिशियस मटेरियल इन द आर्टेरियल वॉल ओके दिस आर द फाइब्रिन लाइक प्रोटीनिशियस ओके तो जो भी एंटीजन एंटीबॉडी जो कॉम्प्लेक्स जो डिपॉजिट हो रहा है ऑर्गन्स में या फिर सेल्स में एंड अल्टीमेटली जो लेटर टाइम लेटर पीरियड में क्या होगा इस एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स की वजह से वहाँ पर डेथ होगी तो अलॉन्ग विद दैट एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स दे टेकिंग फाइब्रिन लाइक मटेरियल और फाइब्रिन लाइक प्रोटीनिशियस ओके मटेरियल एंड दैट्स वाई मटेरियल इन द आर्टेरियल वॉल और जो भी कोई सेल्स वगैरह रहेंगे ओके वहाँ पर क्या होता है फाइब्रिनॉइड नेक्रोसिस होता है यानी कि वहाँ पर डेथ ऑफ द टिश्यू हो जाती है ओके तो अपियर स्मडगी एंड इओसिनोफिलिक ऑन लाइट माइक्रोस्कोपी ओके एंड इम्यून वैस्कुलाइटिस एंड मैलिग्नेंट हाइपरटेंशन दिस आर द कॉमन एग्जाम्पल ऑफ फाइब्रिनॉइड नेक्रोसिस ओके इफ यू टॉकिंग अबाउट द डिफरेंस बिटवीन द एपोप्टोसिस एंड नेक्रोसिस यू कैन सी ओके तो ये जो प्रॉपर टेबलिंग नहीं दिया गया है बट यू कैन अंडरस्टैंड जो क्रोमेटिन होता है वो कंडेंस रहता है यहाँ पे न्यूक्लियर स्वेलिंग रहती है कंडीशन सेल श्रिंकेज होती है यहाँ पे सेल स्वेलिंग होता है प्रिजर्वेशन ऑफ ऑर्गेनेल्स एंड सेल मेम्ब्रेन ओके इन एपोप्टोसिस सेल ऑर्गेनेल्स और जो सेल मेम्ब्रेन होता है वो प्रिजर्व रहते हैं ओके यानी कि उनमें कोई चेंजेस नहीं होता है लेकिन यहाँ पे क्या होता है ब्लेबिंग होता है मैंने आपको बताया इन प्रीवियस स्लाइड्स ओके रैपिड इनगल्फमेंट ऑफ बाय नेबरिंग सेल ओके तो यहाँ पे क्या एपोप्टोसिस में मैंने आपको बताया कि प्रोकैस्पेज एंजाइम अल्टीमेटली जैसे ही इनएक्टिवेट्स के इन एक्टिवेट हो जाता है ओके वो क्या करता है सेल को क्लीव करके बाहर निकल जाता है ओके और बाहर निकलने के बाद वो दूसरे सेल को बोलता है कि अभी आप बाहर आ जाओ ओके वो अपने एस एफ फ्रेंड्स को कॉल करता है उसको और वो बाहर कैसे आएगा बाय एक्टिवेटिंग ओके तो वो उसको एक्टिवेट करता है फ्रॉम आउटसाइड ऑफ दैट पर्टिकुलर सेल ओके नेबरिंग सेल और बाद में जैसे ही वो एक्टिवेट जाता है तो बाय रपचरिंग टू देयर सेल और बाय रपचरिंग देयर मेम्ब्रेन दे बिकमिंग आउटसाइड ओके तो इससे होता है कि सेल इज डाइंग ओके तो दैट इज़ द रैपिड इनगल्फमेंट ऑफ नेबरिंग सेल ओके वहाँ पे उनका क्या हो रहा है डेथ हो रहा है यहाँ पे क्या होता है डिसरप्शन ऑफ ऑर्गेनेल्स होता है यहाँ पे ऑर्गेनेल्स जो भी कुछ गॉल्गी कॉम्प्लेक्स है ओके लाइसोसोम्स है या फिर जो भी माइटोकॉन्ड्रिया है उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा ओके लेकिन यहाँ पे क्या होता है डिसरप्शन हो जाता है रप्चर ऑफ सेल एंड रिलीज ऑफ सेलुलर कंटेंट ओके एंड इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होती है नेक्रोसिस में यहाँ पे बायोलॉजिकल जो हॉलमार्क है डीएनए फ्रेगमेंटेशन वगैरह ये सब भी ऑब्जर्व होते हैं एंड दैट्स वहाँ पे मैंने आपको बताया कि अ काइंड ऑफ क्रोमेटिन एंड अ काइंड ऑफ जो साइटोप्लाज्म जो कंटेंट है ना वो बाहर भी आते हुए दिखाई देता है ओके तो दिस इज नथिंग बट द आवर टूडेज क्लास ओके तो आई होप आपको ये पर्टिकुलर वीडियो और ये सेशन ओके दैट बेनिफिशियल फॉर यू ओके तो इफ़ यू हैव एनी काइंड ऑफ क्यूरी यू कैन आस्क मी कमेंट बॉक्स और थैंक्स फॉर टुडेज क्लास गाइस स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट वीडियो थैंक यू